अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं हूं यासिर खान एंड आप देख रहे हो हाउ टू इजी चैनल। सब्सक्राइब कीजिए हमारा हाउ टू इजी चैनल और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। मैं आपके लिए लाया हूं अनबॉक्सिंग। मुझे पता है कि काफ़ी अरसे से मैंने अनबॉक्सिंग की वीडियो नहीं लाई, लेकिन मेरे पास कोई ख़ास प्रोडक्ट भी नहीं था और आज की वीडियो भी मैं नहीं बनाना चाह रहा था, लेकिन मैंने बना दी क्योंकि मैंने अपने लिए एक चीज़ प्रोडक्ट जो है ऑर्डर की थी और वो मेरे पास आ गई और कोई ख़ास चीज़ नहीं है, लेकिन मैंने कहा चलो दे ही देता हूँ इसकी अनबॉक्सिंग और इसमें मेरी वीडियो भी बन जाएगी और इसके साथ साथ आपके लिए भी कुछ नया आएगा। तो आज की इस वीडियो में अनबॉक्सिंग हम करते हैं जो हर बंदे की ज़रूरत होती है, और ये स्मार्टफोन नहीं, आप गलत सुन रहे हो, आप गलत सोच रहे हो, बल्कि स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग में नहीं लेके आया, बल्कि स्मार्टफोन से अटैच होने वाली हैंड फ्री की जो हर इंसान की ज़रूरत होती है। जब स्मार्टफोन में देखते हैं बंदा मूवीज़ में, खुद देखता हूँ, आप देखते होंगे, सॉन्ग सुनते हैं, तो हमें चाहिए होता है एक अच्छा साउंड इफेक्ट वाली हैंड फ्री, क्या अच्छी साउंड आए, मज़ा आ जाए सुनते हुए, कमाल का साउंड हो उसका। तो मैं आज बजट प्राइस में आपके लिए ये एक हैंड फ्री लेके आया हूँ जो आप बाय कर सकते हो बिल्कुल बजट प्राइस में। कौवा आ गया, पड़ गया। हाँ, तो आज आपके लिए जो है ना बचत प्राइस में मैं एक ये हैंड फ्री लेके आया हूँ, और इस हैंड फ्री की जो है आप खरीदना चाहते हो ऑनलाइन तो इसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप ले लीजिएगा। ऑफलाइन भी आप देख सकते हो, ये 250 से 300 तक आपको मिल जाएगा कहीं से भी। तो इसका साउंड इफेक्ट बड़ा ही ज़बरदस्त है, तो चलो अनबॉक्स करके देखिए। जी तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो कि ये हैंड फ्री का हमारे पास अभी बॉक्स सामने पड़ा हुआ है और इसे मैं खोल देता हूँ। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि XZS जो है आपने ये बताना है कि XZS मीटर यूनिवर्सल, ये इसका नाम है, इसी नाम से आपने जो है इसको ख़रीदना है। इसकी वजह यह है कि फ्रेंड्स इसको मैंने 2 बार यूज़ किया, इससे पहले भी मैंने यही यूज़ किया और अब दोबारा मैंने इसी को मंगवाया क्योंकि इसकी साउंड क्वालिटी बड़ी ही प्यारी है, बड़ी अच्छी है, बहुत मज़ा आ जाता है इसे सुनते हुए। बाकी इसकी ये डिटेल्स लिखी हुई है, कोई इतनी ख़ास कोई बड़ी चीज़ तो नहीं है जो मैं आपको इसकी डिटेल्स पढ़ के सुनाऊं, लेकिन चलो मैं इसको खोल देता हूं और खोल के मैं आपको बताता हूं कि इसके अंदर पैकिंग भी काफ़ी ज़बरदस्त दी गई है, प्लास्टिक का बनाया हुआ है, काफ़ी ज़बरदस्त पैकिंग दी गई है और मज़बूत पैकिंग। और ये आप देख सकते हैं बॉक्स इसका निकल चुका है एंड ये जो है हैंड फ्री है। इस हैंड फ्री को भी मैं निकाल देता हूँ, ठीक है, यहाँ से मैं ये निकाल देता हूँ, ये भी निकालना पड़ेगा, ये देख सकते हो, ठीक है, बड़ी अंदर जाम है यार, ये आप देख सकते हो, ठीक है। अब इसकी अगर हम हैंड फ्री क्वालिटी की बात करें तो आपको बज़ाहिर जो है आपको देखने में ऐसे लगेगा कि यार मज़बूत नहीं है, ठीक है, मैं इस पर फोकस कर देता हूँ, यानी कि इतनी मज़बूत नहीं है, लेकिन यकीन जाने कि काफ़ी मज़बूत है, चल जाता है। हाँ, अब इतनी ख़ास वो तो है नहीं कि आपको बिल्कुल मज़बूती इसमें मिले, लेकिन साउंड की मैं अंदर बात करूं तो साउंड इसमें बड़ा ही ज़बरदस्त आता है। और इसमें बस यही एक 3.5 वाला जैक मौजूद है। इसके अलावा जो है इसमें आपको कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं कि इससे आप वॉल्यूम माइनस और जो है प्लस कर सकते हो और फ़ोन को अटेंड और जो है अटेंड कर सकते हो, डिस्कनेक्ट कर सकते हो। तो यही इस हैंड फ्री में है, ख़ास कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है और ना मुझे इसकी अनबॉक्सिंग लानी चाहिए थी, लेकिन मैं ले आया। तो आई होप कि वीडियो अच्छी लगी होगी। जी तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि हमने अनबॉक्सिंग की हैंड फ्री की और उम्मीद है कि आपको अच्छी लगी होगी आज की वीडियो, आज का प्रोडक्ट। तो ज़रूर से लाइक का बटन दबाइए और साथ में अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इस वीडियो के नीचे लाल कलर का बटन होगा सब्सक्राइब का, उसे दबा दीजिए और साथ में बेल आइकन सा बना हुआ आएगा, उसे भी दबा दीजिए। तो आज के लिए